दोस्तों, मैंने असल में बीच के थोड़े बैटल स्किप कर डाले जिससे आपको बोरियत फील ना हो। ठीक है, दोस्तों, कुछ से मैंने बैटल कर लिया है। वैसे आपको अगर बैटल देखने का मन था तो फिर सॉरी। ठीक है, वैसे मैंने उससे बात करने की है, ज़रा उससे बात कर। पहले पोशन लगा लूँ जिससे हो जाए। हाँ, पोशन लगा लूँ। हेलो, तो ये भी बैटल करेगा अभी। एब्जॉल है पर 2 लेवल का। अभी लग रहा है। हाँ, 7 लेवल में आ गए। लीक अटैक सीखा। अभी इससे बात करके देख लेते हैं क्या है। ओ, ये चीज़ा सॉरी, टाइम वेस्ट है, पर मैं आपको बोर नहीं करूँगा, इसलिए ये 5 मिनट सुपर में इस वीडियो को अभी एक के लिए नहीं करने वाला हूँ। ठीक है, यहाँ पर पोकेमॉन सेंटर में आ गया। अभी ये क्या बात करेंगे। ओ ठीक है, पोकेमॉन सेंटर का है, मुझे लग रहा है कि वही है। हाँ, वही पोकेमॉन सेंटर है गाइस। अभी कैसे हील करे समझ नहीं आ रहा मुझे। एक काम करते, यहाँ पोकेमॉन मार्ट ढूंढते। ठीक है, यही रहा। मुझे लगा था कि वही है पर वो नहीं है। देखो भाई, अल्ट्रा बॉल पहले ही अल्ट्रा बॉल मिल गया। अल्ट्रा बॉल नहीं, अल्ट्रा बॉल ये भी क्या होगा। पोशन, ठीक है, पोशन कुछ खरीद लेते। हाँ, कोई बात करते यहाँ पर क्या होगा। इस लाइटिंग में पोकेमॉन देखा था। अभी यहाँ पर ये क्या है। वैसे वहाँ से जाके मैं अभी यहाँ पर ज़्यादा पोकेमॉन नहीं पकड़ूंगा, सोच समझ कर ही पकड़ूंगा। ठीक है,
वैसे मुझे गेम खेलते समय बस खेलना ही पसंद है। एक हजार दिए। वैसे दोस्तों कभी कभी बात कर लेना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत फायदा भी हो जाता है कभी कभी। आप भी कभी कभी जो लोग ऐसे बात दोस्तों ये वीडियो में मैं थोड़ा आगे और जाऊंगा, इसलिए मुझे ये 5 मिनट से शायद ऊपर करनी पड़ेगी। आज मैं इसे 10 मिनट का करूंगा, ठीक है? ये 8 मिनट का ऐसा करूंगा ऐसे, ठीक है? वैसे आपको ज़रा साउंड का प्रॉब्लम हो रहा होगा, इसके लिए मुझे माफ़ कर डालना, ठीक है? वैसे दोस्तों मैंने जो कैरेक्टर लिया है वो बहुत ओपी दिखता है ना, ओपी दिखता है ना बहुत। वैसे मुझे गर्ल कैरेक्टर पसंद नहीं है, पर मैं स्वॉर्ड एंड शील्ड गेम में कभी कभी वो ले लूँगा, ठीक है? रिपीट हो गया, सॉरी। इस मास्टर से बात करता हूँ, ठीक है? यहाँ पे मैं क्यों जा रहा हूँ? वे क्या कर रहा हूँ मुझे खुद समझ नहीं आ रहा। सॉरी गाइस, साउंड प्रॉब्लम। ठीक है, यहाँ पे क्यों नहीं जा पा रहा हूँ? मुझे गुस्सा आ रहा है। तो फिर क्या काम, क्या थोड़ा क्या काम है पीछे देखना पड़ेगा ये मुझे शायद यहाँ पर सभी से बात करनी होगी। मुझे सभी से बात करनी होगी यहाँ पे। हाय बुढ़िया मुझे कैसे, हाँ पेड़ी दी, अच्छी बात है बहुत, वेरी गुड, वेरी बहुत अच्छी बात है। हो दोस्तों वैसे बताइए मैं क्या रेड लेजेंड्स रेड पे क्या एक वीडियो बनाऊं? जल्दी से बोलिएगा, ठीक है?
हो দে অনেকক্ষণ ধরে বলছি দে অনেকক্ষণ আগে বলেছিস তুই আগে তো मुझे और क्या काम करना है यहाँ पे क्या बात है দে দে समझ তারপর नहीं চার্জ आ শেষ হয়ে रहा যাবে তখন আমি सॉरी দেবো না তখন চার্জ শেষ হয়ে যাবে একটু দে यहाँ पे कुछ क्यों नहीं हो रहा सर দে দে তুই তো অনেকক্ষণ ধরে বলেছি হ্যাঁ একটু দেও না अरे क्या अरे मुझे समझ नहीं अभी इससे बात करके देखता हूँ होता है कि অনেকক্ষণ ধরে তুই দেখতে একটু দে वो सब भी परेशान कर रहे हैं मुझे मुझे आके जाके देखना पड़ेगा कि वहाँ पे कुछ बात करनी शायद होगी मुझे आगे जाके बात करनी होगी ठीक है मुझे यहाँ पे जाना होगा वैसे दोस्तों मैं इस वीडियो को अभी यहीं पर ख़त्म करने के बारे में सोच रहा हूँ क्योंकि दोस्तों ये वीडियो बहुत लंबी चलेगी अगर अभी सॉल्व करने की कोशिश करने लगा ठीक है ठीक है अभी के लिए मैं इस वीडियो को खत्म कर रहा हूँ